राधे राधे। आज मैं मंगवाई हूँ अमेज़ोन से पार्सल। इसमें है लाइनर, मस्कारा, काजल कि आप लोग भी बाय कर सकते हैं रेगुलर यूज़ के लिए। इसमें लिपस्टिक भी आई है और ये ओनली फॉर 199 का ही है। वर्थ इट है, ज़्यादा महंगा भी नहीं है और काफ़ी और मुझे मेकअप से बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं मंगाती रहती हूँ। और ये वर्थ इट है, बजट में है। अगर आपको रेगुलर बेस में बजट में चाहिए, ज़्यादा महंगा नहीं चाहिए, तो ये वाला आप ले सकते हैं रेगुलर यूज़ के लिए। हम इसे बैग में है, मैं आपको टेस्ट करके दिखा रही हूँ। आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।